ये है सबसे यूनिक मोर ग्रेट आर्गस पीकॉक। ये सबसे सुंदर और मोहक है क्योंकि जहां बाकी पीकॉक अपने पंखों को पीछे की तरफ खोलते हैं, वही ये फीमेल पीकॉक को अट्रैक्ट करने के लिए अपने पंखों को राउंड शेप में आगे की तरफ खोलता है और इनका गोल्डन कलर इन्हें और भी खूबसूरत बनाता है। नंबर 2 ये है अन्ना हमिंग बर्ड, जिन्हें पक्षियों का गिरगिट भी कहते हैं। ये जितनी बार अपने सिर घुमाती है उतनी बार उनके पंख का कलर चेंज होता है। नंबर 3 ये है शूबिल बर्ड, जिनका मुंह एक जूते जैसा होता है। इनकी आवाज एक मशीन गन की तरह होती है और ये इंसानों के साथ बहुत फ्रेंडली रहते हैं। दोस्तों, क्या आपने ऐसा बर्ड देखा है तो कमेंट करें और वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करें।